शाबान का महीना है और शब बारत की रात आने वाली है पंद्रह शाहबान की रात को शब बारत कहा जाता है रवायात में आता है इस रात की सबसे बड़ी फजीलत रबालमीन ऐलान फरमाते हैं कि कोई हेमत मुझ से मफ़रत तल करने वाला कि मैं उसकी मफ़रत करूँ कोई है मुझसे रिस्क का तालब कि उसकी रिस्क नहीं वसत की जाए कोई है ओलाद का तालिब कि उसको ओलाद की नमत से नवाजा जाए तो मुख्तलिफ़ सवाल होते हैं और रहमतों की बारिशें बरसती हैं लेकिन बाज़ रवायात में आठ किस्म के लोग आए हैं बाद में मुख्तलिफ आए हैं और एक रिवायत में आया कि चार किस्म के लोग हैं जिनकी दुआ आलमीन इस रात में कबूल नहीं फरमाते रद्द कर देते हैं और इन चार किस्म के लोगों की मफरत नहीं होती सबसे पहला उनमें वो शख्स जो शराब का आदि हो फरमाया इस रात के अंदर भी इतनी फजीलत और बरकतों वाली रात है लेकिन शराब के आदि आदमी की मफरत आलमीन नहीं फरमाते और फरमाया दूसरा शख्स वालदैन का नाफरमान जो वालदे का नाफरमान हो उसकी मफरत नहीं की जाती और उसकी दुआएं रद्द कर दी जाती हैं क्योंकि वालदे का दर्जा बहुत बुलंद वाला है वालदे की अजमत वालदे के मकाम को इस आयत मुबारक से समझिएगा कि रबालमीन कला मजीद और फरकार हमीद के अंदर अर्शास फरमाते हैं कि तुम अपने रब के साथ किसी को शर्क न ठहराओ आलमीन फरमाते हैं वन हर हुमा अपने वाले को उफ तक न कहो यानी वालदे का मकाम इतना बुलंद है कि आलमीन अपनी जहाँ अपनी हमदना बयान करने का दर्ज देते हैं जहाँ अपनी तोहीद का दर्ज देते हैं वहीं वाले की अजमत को भी बयान करते हैं अपने साथ जोड़ा है वालदे अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी न्यामत है और जो वाले का नाफरमान हो रबालमीन उसकी दुआओं को रद्द फरमा देते हैं उसकी दुआएँ रबुलमीन की बारगाह में काबिल कबूल नहीं होती और ऐसे शख्स की मफरत नहीं होती और फिर वालद के नाफरमान शख्स के लिए सबसे बड़ी सज़ा ये है कि कुछ गुनाह हैं जिनकी सज़ा इंसान को दुनिया में ही मिल जाती है उन गुनाहों में एक गुनाह वाले की नाफरमानी है वालदान का दिल दुखाना है वाले को सताना है कि जो वालदे को सताने वाला होगा जो वालदे की नाफरमानी करने वाला होगा जो वालदे के आंसू बहाएगा फिर आखरत में तो उसको उसका सिरा मिलेगा ही मिलेगा लेकिन वालदे का नाफरमान को उस वक्त तक मौत नहीं आती जब तक उसको उसके गुनाह की सज़ा दुनिया ही में ना मिल जाए तो इसलिए वालदे जिनके जिंदा हैं हम वालद की खिदमत करें वालदेन से दुआएं लेने वाले बने और फिर तीसरा शख्स जिसकी मफरत शब बारत की रात में नहीं होती और जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती फरमाया कदा तलकी करने वाला रिश्तों को तोड़ने वाला रिश्तेदारी जोड़ना बहुत अजर स्वाब का काम है और फिर रहम रिश्ते जोड़ना फरमा आज वसलम के अजी से है फर रहम जो है यह रबुलमीन के अर्श के साथ लटक रहा है रोज़ आमत यह अल्लाह की बारगाह में अल्तजा करेगा कि रब्लमीन तेरे बंदों में से जिन्होंने मुझे दुनिया के अंदर जोड़ा जिन्होंने रिश्तों को जोड़ा अल्लाह तो आज उस उनको अपनी रहमत से जोड़ दे और जिन्होंने दुनिया में रिश्तों को तोड़ा जो रिश्ते तोड़ने का सबब बने अल्लाह तो आज उनको अपनी रहमत से दूर कर दे और एक और अदीसा मुबारक है जिसके अंदर इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फरमाया अगर कोई शख्स रिश्तों को जोड़ने की खातर रिश्तों को जोड़ने की खातर अगर कोई शख्स किसी के पाँव पकड़ लेता है माफ़ी मांगता है बावजूद इसके कि वो मजलूम है उसके ऊपर जुल्म किया गया है ज़्यादती की गई है उसकी तरफ से कोई ज्यादती नहीं थी कोई नाइंसाफी नहीं थी इसके बावजूद वो नफ़रतों को दूर करने के लिए वो नाराज़गी को दूर करने के लिए वो रिश्तों को टूटने से बचाने के लिए अगर पाँव पकड़ लेता है माफ़ी मांग लेता है फरमाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर इस माफ़ी मांगने की वजह से इन पाँव पकड़ने की वजह से अगर दुनिया वालों की नज़र में जो इस आदमी की जिल्लत हुई रसवाई हुई दुनिया वालों ने कहा कि ये तो देखो किसी के ऊपर लम हो रहा है और यही पाँव पकड़ रहा है यही माफ़ी मांग रहा है फरमाया के रोज़ क्यामत मेरा वो मेरे दरबार में आ जाए और मैं मोहम्मद रबी सल्ला वम इन रिश्ते जोड़ने की वजह से मैं उसको रोज़ क्यामत खुद उसको इज़्ज़त अदा करूँगा सुबह कितना बुलंदबाला मकाम और मरतबा है रिश्तों को जोड़ने का तो फ्रमा जो रिश्तों को तोड़ने वाले हैं क़ात आलकी करने वाले हैं शब बारात की रात उनकी मफरत नहीं होती उनकी दुआई रब की बारगाह में कबूल नहीं होती और चौथा शख्स हाँ तो वो शख्स जो दिल के अंदर किसी के लिए नफरत रखता हो दिल के अंदर बग्ज़ रखता हो कीना रखता हो दिल में लोगों की नफरतें पाल के बैठा हो हमारे यहाँ अक्सर ऐसे होता है दिलों में लोगों के नफरतें होती हैं और ज़ाहरी तौर पर दुनिया वालों को दिखलाने के लिए खुशामद करते हैं मुस्करा कर मिलते हैं लेकिन दिलों से किसी को दिल से किसी को तस्लीम नहीं करते दिल से किसी की कदर नहीं करते दिल से किसी की इज्जत नहीं करते तो फरमाया जिसके दिल में इंसानियत का बग्ज हो मुसलमानों का बग्ज हो दिल में नफरत हो फरमाया शब बारात की रात उसकी भी मफरत नहीं होती तो महाजत शाम अगर ये कदर शब बारात की रात के आने से पहले पहले हम रबालमीन के बारगाह में तोबा तय हो अगर हम में से कोई शराब का आदि है तो अल्लाह की बारगाह में तोबा करे और इस आ, जुर्म को इस गुनाह को और इस ग़लत काम को छोड़ दे तर्क कर दे और अगर कोई वालदे का नाफरमान है हम में से तो वालदे को राज़ी कर लें उनकी दुनिया में उनकी खिदमत कर लें उनके साथ ताल्लक को मजबूत कर लें वालदे बहुत बड़ी रहमत है बहुत बड़ी नामत है और ये खुशकस्मत लोगों को मिलते हैं खिदमत करने के लिए और अगर किसी के साथ हमारी कोई अनबन हो गई है लड़ाई झगड़े हैं तो शद बारात की रात के आने से पहले पहले हम मनाने वाले बन जाएं, रिश्तों को जोड़ने वाले बन जाएं, और आ, हर एक को राज़ी करें अपने करीबी रिश्तेदारों को अपने साथ राजी करें अगर दिल के अंदर हमारे दिल में किसी के लिए जर्रा बराबर भी बोग है नफ़रत है तो अपने दिलों की सफाई करें दिलों को साफ़ करें असल जो रौनक है असल जो नौरानीत है वो दिल की नुरानियत है दिल का साफ़ होना है दिल का पाक होना है दिल का पाकीज़ा होना है दिल पाकीज़ा होगा इंसान का ज़ाहिर भी पाकीज़ा होगा इंसान का बातिन बनेगा तो ज़ाहिर बनेगा बातन की सबसे बड़ी बीमारी दिल के अंदर बक्स और नफरतें हैं हम दिलों को नफरतों से पाक करें बुक्स और अदावतों से पाक करें रबारमीन हमें शब बारात की रात में अपने अता फरमाएगा और रब्बुल आलमीन हमारी दुआओं को कबूल करेगा अगर ये चारों बीमारियां हमारे अंदर मौजूद रहीं तो हम बेश शबारा की रात में उठकर कर नफल पढ़ें तहज्जुद पढ़ें रो रो कर से मांगें लेकिन हमारे अंदर अगर ये गुनाह मौजूद है तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हदीस के ज़ैर नज़र हमारी कोई भी दुआ रब की बारगाह में कबूल नहीं होती हमारी वो सारी जद्दोजहद मेहनत वो रायगा चली जाएगी अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक को